हाय हेलो नमस्कार सभी को। स्वागत है इस वीडियो पर। इस वीडियो में देख रहे हैं सुजुकी वीस्टॉम SX250 का एडवेंचर बाइक। आगे का बाइब्री ब्रेक, ड्यूल डिस्क ABS के साथ 100/90 19 इंच का डुबलेस टायर अलॉय व्हील के साथ। आगे है LED हेडलैम्प और साइड टर्न इंडिकेटर्स हैलोजन में। नकल कवर्स भी है और विंडस्क्रीन भी है इस गाड़ी में प्री इंस्टॉल्ड। पूरा स्पेसिफिकेशन चेकआउट कर सकते हैं और मैं भी थोड़ा एक्सप्लेन करूंगा आगे आगे। देख सकते हैं कलर ऑप्शंस 3 है इसमें, येलो, ऑरेंज, ब्लेज ऑरेंज और स्पार्कल ब्लैक कलर में। ये चैम्पियन येलो कलर में आप गाड़ी देख रहे हैं। ये ऑन रोड 2.75 लाख्स पड़ेगा आपको बेंगलुरु में। साइड प्रोफाइल देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा दिख रहा था शोरूम में भी बाइक। ये कलर भी बहुत जच रहा था उसमें। स्टिकरिंग देख सकते हैं, इसे का ग्राफिक्स बहुत अच्छा दिख रहा था। ये है 249 सीसी का ऑयल कूल्ड 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर इंजन जो 26.5 PS का पावर और 22.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल के देगा आपको। पीछे भी बाइब्री डिस्क ब्रेक है और इसमें अलॉय व्हील 140 सेक्शन 70/R17 का ये पीछे का टायर है। वाइट सेक्शन टायर है, ट्यूबलेस। एग्जॉस्ट का स्टाइल देख सकते हैं। पीछे है LED ब्रेक और टेल लैंप और हेलोजन में इंडिकेटर्स। इस प्राइस में LED इंडिकेटर दे सकते थे सुजुकी वाले। इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 205 mm, सीट हाइट है 35 mm। इस गाड़ी का खूबी है कि लाइट वेट है, 167 kg है। 12 लीटर्स का फ्यूल टैंक, 2180 mm का लेंथ, 880 mm का ओवरऑल विड्थ और हाइट है 1355 mm। रियर है स्विंग आर्म टाइप कॉइल स्प्रिंग ऑयल डंप्ड सस्पेंशन। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर डिजिटल में है। RPM मीटर, ट्रिप मीटर, ओडोमीटर और वार्निंग लाइट, इंजन चेक लाइट, ABS का सभी वार्निंग लाइट्स है इसमें। क्लॉक भी है। इंजन किल स्विच, नकल गार्ड है, कवर्स, नकल कवर्स, कंफर्टेबल गियर लीवर्स है, क्लच लीवर और ब्रेक लीवर, क्लिकी स्विचेस। E20 फ्यूल सपोर्ट करता है ये। और एक साइड प्रोफाइल है, देख सकते हैं। शार्प एडजस्ट में स्ट्रेट फिनिश में है। आगे का पैनल SX स्टिकरिंग भी अच्छा दिख रहा है। ये बहुत अंडररेटेड बाइक मैं बोलूँगा क्योंकि ये इतना रोड में नहीं दिखता है बाइक। एडवेंचर टूरर बाइक है। पीछे सामान रखने के लिए जगह भी दिया है कंपनी ने। एडवेंचर टूरर बाइक। आगे का सस्पेंशन टेलीस्कोपिक कॉइल स्प्रिंग ऑयल डंपर सस्पेंशन है इसमें। किक स्टार्ट ओनली में आता है। इलेक्ट्रॉनिक इग्निशन है। मेंटेनेंस फ्री बैटरी है इसमें, 12 वोल्ट 6 एम्पियर का। सीट भी बहुत कुशनी था, देख सकते हैं। सुजुकी का स्टिकरिंग, लोगो, इसमें USB चार्जिंग भी है साइड में, देख सकते हैं। टाइप A विथ इल्यूमिनेशन है। देख सकते हैं क्लिकी स्विचेस। कंट्रोल आप आगे से ही कर सकते हैं। ओडो ट्रिप और ट्रिप नेविगेशन सेट कर सकते हैं। ब्लूटूथ भी कनेक्ट कर सकते हैं इसमें। फुटरेस्ट रबर भी है और रियर कैरियर ग्रैब बार भी है इसमें। ड्यूल चैनल एंटी लॉक ब्रेक सिस्टम भी है।
देख सकते हैं। आपका क्या भी सुझाव और कमेंट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियो। थैंक यू।